हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं स्वतंत्रता दिवस से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए, जिससे कि आपको ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और दोस्तों, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और हाँ, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए बिना देरी करते हुए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, 15 अगस्त 2021 को कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। ऑप्शन ए 17वीं, ऑप्शन बी 78वीं, ऑप्शन सी 75वीं, ऑप्शन डी 73वीं। राइट आंसर है ऑप्शन सी 75वीं शताब्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को पूरी तरह से कब आज़ाद किया गया था। ऑप्शन ए है 15 अगस्त 1947, ऑप्शन बी है 26 नवंबर 1949, ऑप्शन सी 26 जनवरी 1950, ऑप्शन डी 15 अगस्त 1950। 15 अगस्त 1947 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त पर भारत का ध्वजारोहण कौन करते हैं। ऑप्शन ए है राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी रक्षा मंत्री, ऑप्शन डी मुख्य न्यायाधीश। राइट आंसर है ऑप्शन बी प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 अगस्त के दिन ध्वजारोहण कहाँ पर किया जाता है। ऑप्शन ए है ताजमहल, ऑप्शन बी है लाल किला, ऑप्शन सी है कुतुब मीनार, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी लाल किला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त पर भारत के विभिन्न राज्यों में झंडा कौन फहराता है। ऑप्शन ए है राज्यपाल, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति, ऑप्शन सी है मुख्यमंत्री, ऑप्शन डी है कैबिनेट मंत्री। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन सी मुख्यमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है। ऑप्शन ए है चिड़िया, ऑप्शन बी है मोर, ऑप्शन सी है शुतुरमुर्ग, ऑप्शन डी है तोता। राइट आंसर है ऑप्शन बी मोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस व्यक्ति के द्वारा भारत के वर्तमान तिरंगे झंडे का डिजाइन तैयार किया था। ऑप्शन ए है सचिंद्र प्रसाद बोस, ऑप्शन बी है बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन डी है पिंगली वेंकैया। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी पिंगली वेंकैया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय झंडा दिवस कब मनाया जाता है। ऑप्शन ए है 22 जुलाई, ऑप्शन बी है 26 जनवरी, ऑप्शन सी है 24 नवंबर, ऑप्शन डी है 15 अगस्त। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन ए 22 जुलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है। ऑप्शन ए है जनगण मन, ऑप्शन बी है वंदे मातरम, ऑप्शन सी है विजय विश्व तिरंगा प्यारा, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी वंदे मातरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे मातरम की रचना किसने की थी। ऑप्शन ए है सुभाष चंद्र बोस, ऑप्शन बी है बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन डी है अरविंद घोष। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी बंकिम चंद्र चटर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के झंडा गीत को कब अपनाया गया। ऑप्शन ए है 1935, ऑप्शन बी है 1939, ऑप्शन सी है 1929, ऑप्शन डी है 1936। ऑप्शन सी 1938 ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग की पट्टियां हैं। ऑप्शन ए है 5, ऑप्शन बी है 7, ऑप्शन सी है 6, ऑप्शन डी है 3। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय झंडे में कौन कौन सी 3 रंग की पट्टियां हैं। ऑप्शन ए है लाल सफेद हरा, ऑप्शन बी है लाल नीला पीला,
ऑप्शन सी है केसरिया सफेद हरा, ऑप्शन डी है गुलाबी केसरिया सफेद। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन सी केसरिया सफेद हरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का सफेद रंग किसको दर्शाता है? ऑप्शन ए है शांति व सत्य, ऑप्शन बी है त्याग व निस्वार्थ, ऑप्शन सी है प्रगति, ऑप्शन डी है स्मृति। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन ए शांति व सत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के तिरंगे झंडे का हरा रंग किसको प्रदर्शित करता है? ऑप्शन ए है स्मृति एवं प्रगति, ऑप्शन बी है शांति व सत्य, ऑप्शन सी है त्याग एवं निस्वार्थ, ऑप्शन डी है अहिंसा। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन ए स्मृति एवं प्रगति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का झंडा गीत कौन सा है? ऑप्शन ए है जनगण मन, ऑप्शन बी है वंदे मातरम, ऑप्शन सी है झंडा ऊंचा रहे हमारा, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन सी झंडा ऊंचा रहे हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले पर सबसे ज्यादा बार झंडा फहराने का रिकॉर्ड किसके नाम पर है? ऑप्शन ए है पंडित जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी है इंदिरा गांधी, ऑप्शन सी है नरेंद्र मोदी, ऑप्शन डी है लाल बहादुर शास्त्री। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन ए पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय स्मारक कौन सा है? ऑप्शन ए है ताजमहल, ऑप्शन बी है लाल किला, ऑप्शन सी है कुतुब मीनार, ऑप्शन डी है हवा महल। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी लाल किला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का झंडा गीत किसने लिखा था? ऑप्शन ए है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन बी है बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी है मैथिली शरण गुप्त, ऑप्शन डी है श्यामलाल गुप्ता पार्षद। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी श्यामलाल गुप्ता पार्षद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा द्वारा भारत के तिरंगे झंडे को कब अपनाया गया? ऑप्शन ए है 22 जनवरी 1947, ऑप्शन बी है 24 जनवरी 1950, ऑप्शन सी है 24 जनवरी 1950, ऑप्शन डी है 22 जुलाई 1947। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी 22 जुलाई 1947। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने राष्ट्रीय गान की रचना की थी? ऑप्शन ए है बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन बी है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी है अरविंद घोष, ऑप्शन डी है पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रगान का समय कितना तय किया गया है? ऑप्शन ए है 42 सेकंड, ऑप्शन बी है 52 सेकंड, ऑप्शन सी है 1 मिनट, ऑप्शन डी है 47 सेकंड। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी 52 सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अधिवेशन में भारत के राष्ट्रीय गान को गाया गया? ऑप्शन ए है लखनऊ अधिवेशन, ऑप्शन बी है लाहौर अधिवेशन, ऑप्शन सी है दिल्ली अधिवेशन, ऑप्शन डी है कोलकाता अधिवेशन। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी कोलकाता अधिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गान जनगण मन को कब अपनाया गया? ऑप्शन ए है 24 जनवरी 1950, ऑप्शन बी है 28 जनवरी 1960, ऑप्शन सी है 15 अगस्त 1947, ऑप्शन डी है 24 जनवरी 1950। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी 24 जनवरी 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लिश में राष्ट्रीय गान का अनुवाद किसने किया था? ऑप्शन ए है अरविंद घोष, ऑप्शन बी है बंकिम चंद्र चटर्जी, ऑप्शन सी है सरोजनी नायडू, ऑप्शन डी है रविंद्रनाथ टैगोर। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर ने राष्ट्रीय गान का अंग्रेजी में अनुवाद किस रूप में किया? ऑप्शन ए है मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया, ऑप्शन बी है इवनिंग सॉन्ग ऑफ इंडिया, ऑप्शन सी आफ्टर सॉन्ग ऑफ इंडिया,
ऑप्शन डी है टुडे सॉन्ग ऑफ इंडिया। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन ए मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में कुल कितनी तीलियां होती हैं? ऑप्शन ए है 25, ऑप्शन बी है 26, ऑप्शन सी है 28, ऑप्शन डी है 24। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी 24 तीलियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरखे की जगह चक्कर को राष्ट्रीय झंडे में कब अस्तित्व में लगाया गया था? ऑप्शन ए है 1932, ऑप्शन बी है 1935, ऑप्शन सी है 1942, ऑप्शन डी है 1947। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी 1947। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश 15 अगस्त को अपने स्वतंत्र दिवस नहीं मानता है? ऑप्शन ए है बहरीन, ऑप्शन बी है उत्तरी कोरिया, ऑप्शन सी है दक्षिण कोरिया, ऑप्शन डी पाकिस्तान। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के कुल कितने देश 15 अगस्त को अपना स्वतंत्र दिवस मनाते हैं? ऑप्शन ए है 4, ऑप्शन बी है 5, ऑप्शन सी है 3, ऑप्शन डी है 6। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी 6। सो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।